मुस्लिम सेवा संघाचे प्रदेश महासचिव जमील पटाणे यांच्या हस्ते नवीन पदे व वा नियुक्तीपत्र वाटप तर संगमने शहरामध्ये अहमदनगर जिल्हा व इतर तालुक्यातील पदाची घोषणा अहमदनगर जिल्हा ग्रामीण महिला अध्यक्षपदी बान शेख तर तांबोळी पाच जिल्ह्यात बघा सांगतो न्यूज नमस्कार बैशाल न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचे पुन्हा एकदा स्वागत राहणार आज आपण बातमी बघणार आहोत ती शहरातून आणि बातमी आहे ती मुस्लिम सेवा संघ या संघटनेच्या पदाधिकाऱ्यांची नुकतेच महाराष्ट्र प्रदेश महासचिव यांच्या अध्यक्षतेखाली दे संगमनेर शहरामध्ये अहमदनगर जिल्हा व इतर तालुक्यासाठी पदाधिकारी यांची घोषणा करत नियुक्तीपत्र वाटप करण्यात आले आहे संगमनेर शहरातील सामाजिक कार्यात नेहमी अग्रेसर असलेल्या महिला बाणाभिषेक यांची अहमदनगर ग्रामीण महिला जिल्हा अध्यक्षपदी निवड झाली आहे तर सामाजिक कार्यकर्ते अब्दुल्ला हसन चौधरी यांची अहमदनगर जिल्हा महासचिवपदी निवड करण्यात आली आहे तसेच अफसरबाई तांबोळी यांना पदोन्नती देत पाच जिल्ह्याच्या नाशिक विभागावर अध्यक्षपदी निवड करण्यात आली आहे तर वाजेदा शेख यांची युथ मुस्लिम सेवा संघाच्या प्रदेशाध्यक्षपदी निवड करण्यात आली आहे सदर कार्यक्रमाला उपस्थित महाराष्ट्र प्रदेश महासचिव जमीलबाई पठाण महाराष्ट्र प्रदेश उपाध्यक्ष भैयाभाई सय्यद वंचित बहुजन आघाडीचे संगमने शहराध्यक्ष अजिजबाई ओरा सामाजिक कार्यात अग्रेसर असणारे मुस्लिम समाजाचे ज्येष्ठ समाजसेवक अब्दुल्ला हसन चौधरी बशीर पटेल आसिफाई सय्यद दिलावर इब्राहिम शेख शिबलापूरवाले बानोबी शेख महिला जिल्हाध्यक्ष आपसरबाई तांबोळी व इतर मान्यवर मोठ्या संख्येने उपस्थित होते बघूया सविस्तर वृत्तांत न्यूज एन माध्यमातून मुस्लिम सेवा संघ अहमदनगर जिल्हा महिला विभाग के जिल्हा अध्यक्ष पद हमारे महाराष्ट्र प्रदेश के प्रदेश सचिव सन्मान्य जमीन भाई पठान के निगरानी में भवान अभिषेक को जिला अध्यक्ष पद पर नियुक्त किया जा रहा है और उनका यहाँ पर सभी मान्यों की उपस्थिति में इस्तेकाल किया जा रहा है मुस्लिम सेवा संघ का आज एक छोटा सा प्रोग्राम जनाब जनाबी भाई पठान और प्रदेश उपाध्यक्ष भैया तो भाई, भाई सैयद के अध्यक्ष में यहाँ पर लिया गया और हमारा मकसद था कि हमारे पदाधिकारी मार्गदर्शन लेना आज अलहमदुल्ल हमारे प्रदेश सचिव के जानव से अच्छा मार्गदर्शन हमको मिला और हमने में के कुछ ऐसे ऐसी हैं जो सामाजिक राजकीय और धार्मिक कार्य में हमेशा आगे रही है ऐसे हमारा मार्गदर्शक अब्दुल साहब जिन्हें हमारे प्रदेश महासचिव जमीन पठान साहब ने अहमदनगर जिले का महासचिव पद पर उनको किया और साथ साथ हमारे ग्रामीण भाग के अंदर भी राजकीय और सामाजिक कार्यों में अग्रसर रहने वाले दिलकुश इब्राहिम शेख इनको हमारे प्रदेश प्रदेश के दर्शन में अहमदनगर विकास संगठन कर के लिए की गई मैं उनसे गुजारिश करता हूँ सामाजिक काम में फिर हमारे संगमनगर शहर का हो या तालुके में हो जिले के जिले के अंदर हो ह्यूमन राइट्स के एक महिला योद्धा बोल के जिन्हें संगम में शहर के साथ साथ तो नगर जिले में जाना जाता तो वैसे हमारे आ, बाजी बानो भी लाके से इनको हमारे अहमदनगर दिल्ली की बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारी जिला अध्यक्ष पद के लिए उनको चुना गया है मैं हमारे प्रदेश प्रदेश का तौर पर जिम्मेदारी सौंपे चलो बहुत बहुत मुस्लिम महिला विभाग के अंदर हमारे संगठन में तालुके आए है जिनका सामाजिक कार्य भी बहुत अच्छा है उनका नेटवर्क भी अच्छा है और उन्हें मुस्लिम समाज के प्रति काम करने का जज्बा भी है उन्हें हमारे प्रदेश महासचिव जमील भाई पठान के अध्यक्षता में श्रीरामपुर तालुका अध्यक्ष पद के नियुक्त किया जाता है मैं गुजारिश करता हूँ उनके ऊपर एक जिम्मेदारी रुको रुको खरीदार की तो पोस्ट ये खाली थी, थी, थी किसी वजह से वो पोस्ट अपने इरफान भाई को आज जाहिर हैं पोस्ट खाली थी, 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 थी आज हम अक्सर तो भैया को हमारे पोस्ट ऑफिस शहर के मीडिया प्रमुख जिला सॉरी नगर जिला मीडिया प्रमुख उपस्थित प्रमुख ये अब्दुल अब्दुल करीम शेख ये अब्दुल भाई करीम शेख इनको इस पते दिया जा रहा है। ये हम आपको सबको खुशी का पता बनाने इनका। हाँ, ये वाजिदा यूसुफ शेख इनको ये तो जो इंटरनेशनल के पूरी जिम्मेदारी दे रहे, दे रहे ताकि अलग वो अलग तो अलग लोगों को सिखाए, समझाए। हाँ, तो यूथ किस टाइम पर? यूथ पे। तो, तो यूथ पे उनको प्रदेश पर अपन दिया जा रहा है। उनको पे यूथ महिला उपाध्यक्ष महाराष्ट्र राज्य जिसमें मेरी बेटी अध्यक्ष है मेरी बेटी के साथ में वो काम करके पूरे महाराष्ट्र में निवासियों यूथ में मुखरा करना